हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को बेसिक इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल में। चलिए आज हम आपको बताते हैं यूएसबी केबल किस तरह रिपेयर किया जाता है। जैसे मैंने जो लूज कनेक्शन था उसको मैं काट दिया और काटने के बाद मैं इसका प्लास्टिक पूरा निकाल दूंगा पूरा अच्छी तरह कि बचा कर थोड़ा। और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, लाल वाला पे ज़रूर हाथ क्लिक करके सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए इसको मैंने प्लास्टिक को निकाल देंगे अच्छी तरह और इसको पूरा खोल देंगे। कटर का मदद से अच्छी तरह पूरा ग्लू निकाल देना है। और देख रहे हो पूरा वो क्या है ना, हम लोग का लूज कनेक्शन होता है, अंदर से वायर कट जाता है तो हम लोग ऐसे फेंक देते हैं और महंगा ब्रांडेड रहता है। तो इस तरह आप उसको रिपेयर कर सकते हैं। ये माइक्रो कनेक्टर होता है यूएसबी का, और दो तरह का होता है। एक होता है सोल्डरिंग करने वाला, जो सोल्डरिंग करना है तो आयरन का ज़रूरी पड़ेगा आपको, और इसमें आयरन का ज़रूरी नहीं पड़ेगा। सोल्डरिंग आयरन का इसमें ज़रूरी नहीं है। ये कनेक्टर सिस्टम है। इस कनेक्टर में होल रहता है, उसका होल में इंसर्ट करके और उसको प्रेस करने पे वो लग जाता है। तो आप देख रहे हैं ना, वो अच्छा से वो वायर जो कटा हुआ है उसको निकालने से पहले एक बार देख लेना है कि रेड कलर किस तरह है, कौन सा साइड में है, और पूरा आपका ब्लैक कौन सा साइड में है। नहीं तो आप इधर से अगर उधर लगा देंगे तो आपका चार्जर नहीं होगा। ये देखिए, ये निकल गया। देख रहे कितना अच्छी तरह निकला है। तो इसमें सोल्डरिंग का ज़रूरी नहीं है। सोल्डरिंग करने वाला भी इसी तरह होता है, इसी तरह से वो भी असेंबली होता है और इसी तरह से उसका वायर रहता है। और मार्क कर ले, नहीं तो आप अगर भूल जाइएगा तो मार्क कर लीजिए कि काला इस साइड रहेगा बोल के। देखे ये प्लास्टिक येलो कलर है, इसमें भी मार्क कर दिया है ब्लैक वायर का साइड में। और उसको निकाल देना है। और जैसे से निकाले हैं उसी तरह अब जो हम काटे थे उसको थोड़ा प्लास्टिक काट के निकाल देंगे। और हमको चाहिए इसमें 5 वायर चाहिए। आपका रेड हो गया, वाइट, ब्लैक, ग्रीन, 4, और एक देख रहे जो कॉपर है वो बिना इंसुलेशन का, तो उसको ग्राउंड का है, जिसका वो हम बॉडी में कनेक्ट करेंगे, वो ग्राउंड का है। क्योंकि आजकल अगर सिर्फ 4 वायर अगर लगाइएगा तो बहुत ऐसा मोबाइल है जो अभी लॉन्च हुआ है वो आपका चार्ज नहीं होगा, उसमें ग्राउंड का ज़रूरी है। एडेप्टर का ग्राउंड और मोबाइल का पीसीबी का ग्राउंड। तो इस वजह से आप देख रहे हैं नीचे फोटो में इस तरह ग्राउंड गया हुआ है। जो आप देखे फोटो वो है सोल्डरिंग टाइप का, ये बिना सोल्डरिंग का है। इसमें वायर इंसर्ट कर दिया और इसको फिर यहाँ पे रख के हम प्रेस करेंगे। मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, आपको इसी संबंधी आपका पास पहुँचता रहेगा वीडियो। प्लायर से अच्छा तरह से इसको प्रेस कर देना है। अगर लूज कनेक्शन रहेगा तो आपका फिर वही प्रॉब्लम हो जाएगा। तो थोड़ा अच्छा तरह से प्रेस कर देना है। और एक वायर हम बाहर रखे हैं, वो देख रहे हैं वो ग्राउंड के लिए है, उसको हम बॉडी में सोल्डरिंग करेंगे। सोल्डरिंग इसमें तो नहीं करना पड़ेगा। अगर आपका पास अगर दूसरा सोल्डरिंग करने वाला सिस्टम है तो सोल्डरिंग कर सकते हैं, लेकिन वो में इसका ये देख रहे जो बाहर का बॉडी है, मैं इसमें उसको रैपिंग करके और प्लेयर का सहायता से उसको प्रेस कर देंगे तो ग्राउंड कनेक्ट हो जाएगा। ये एक ही होता है, लेकिन निकालने टाइम में वो टूट गया है तो इसको मैं फिर दोबारा
दोनों पकड़ के प्रेस कर दूंगा तो जॉइंट हो जाएगा, और मैं ग्लू लगा दूंगा उसका ऊपर बाद में। तब अपना अगर आपका पास केबल है डैमेज तो आप इस तरह रिपेयर कर सकते हैं। और मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाल वाला पे क्लिक ज़रूर कीजिएगा। इसको ट्विस्ट कर देना है थोड़ा, और उसमें देख लीजिए जो मेटल का कवर है उसमें हम ये लगा दिया, क्योंकि और इसमें लगा दिया और ये मेटल उसमें पूरा कनेक्ट हो गया तो ग्राउंड का काम करता है। इस तरह पूरा पकड़ के आगे पीछे ना हो, पूरा लेवल मिलाकर, पूरा साइज मिलाकर, इधर उधर ना हो, नहीं तो फिर आपका देखने में ख़राब लगेगा। आपका ये हो गया कंप्लीट। अब इसमें हम ग्लू लगाएंगे। ग्लू इसलिए लगाएंगे तो क्योंकि वो इंसुलेशन शीट का काम करेगा, क्योंकि अगर ऐसे नहीं रख सकते हैं, ग्लू लगा देंगे तो स्ट्रॉन्ग भी हो जाएगा और उधर से फिर कभी टूटेगा नहीं। और थोड़ा इसको बॉडी में भी थोड़ा लगा देंगे, क्योंकि ये बॉडी में लगा देंगे बाद में इसका ऊपर में एक ट्यूब आता है, श्रिंकेबल ट्यूब, इसका ऊपर वो लगा देंगे तो आपका पता नहीं चलेगा कि ये रिपेयर किया हुआ, इस तरह से देखेगा। देखिए ग्लू गन का मदद से ये जो सिलिकॉन होता है ना, ग्लू का स्टिक, तो उसका ये करके प्रयोग करके इसको हम लगा दिया। अब ये देख रहे काला वाला जो श्रिंकेबल ट्यूब है, जो आपको मिल जाएगा, अगर मार्केट में मिल जाएगा, अगर नहीं भी लगाइएगा तो चलेगा सिर्फ ग्लू लगाकर। अगर श्रिंकेबल ट्यूब लगाना चाहते हैं तो ये लगा दीजिएगा तो बेटर रहेगा। ये थोड़ा छोटा साइज है तो इसको हम क्या करेंगे, अब नहीं जा रहा था तो इसको थोड़ा हम प्लेयर का मदद से थोड़ा साइज बड़ा करेंगे। और इस तरह आप लोग का पास वीडियो पहुंचता रहेगा इलेक्ट्रॉनिक संबंधी। मेरा चैनल रेड कलर पे क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप देख रहे हैं, आपको चार्ज कनेक्ट करके भी दिखाएंगे, बहुत बेहतरीन होता है। और ये हो गया आपका, देख रहे हैं ये पूरा परफेक्ट हो गया। अब इसका हॉट एयर गन से, अगर हॉट एयर गन आपका पास नहीं है तो लाइटर से भी कर सकते हैं। कुछ सिर्फ गर्म करना है, इसमें थोड़ा ज़्यादा जलाना नहीं है, सिर्फ गर्म करना है। इसमें हीट ज़्यादा ज़रूरी नहीं होता है, हल्का सा अगर गर्म हो जाए तो प्लास्टिक थोड़ा श्रिंक हो जाता है, वो फिक्स हो जाता है। तो ज़्यादा बड़ा ये काला वाला जो मैं लगाया श्रिंकेबल ट्यूब, वो बड़ा साइज़ ना लीजिए, क्योंकि वो बड़ा साइज़ फिक्स सही से नहीं होगा, वो पूरा गैप रहेगा। तो थोड़ा 5 mm 6 mm यूज़ कर सकते हैं। और देखिए हीट कर दिए हॉट एयर गन से तो पूरा परफेक्ट हो गया देखने में। और मैं चार्ज करके अब दिखाता हूँ। देख रहे, ये आपका ख़राब जल्दी अब नहीं होगा यहाँ से, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग कर दिए ना। देखिए चार्ज हो रहा है, मोबाइल का बैटरी पे देखिए आइकॉन पे दिखा रहा है चार्ज हो रहा है। ठीक है भाई साहब, मेरा वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।